बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोगों ने स्नैक वीडियो एप्लीकेशन के थ्रू पैसे कैसे कमाने हैं। दोस्तों स्नैक वीडियो एप्लीकेशन वालों ने एक अपडेट लॉन्च की हुई है जिसमें वो हर एक इनवाइट पे 140 रुपया देते हैं। उसके अलावा जब आप वीडियोज़ वॉच करते हो तो उसी पर भी आपको पैसे मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। दोस्तों आप लोगों ने स्नैक वीडियो एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, वहीं से भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको ये आइकन दिख रहा होगा लेफ़्ट साइड पे, येलो कलर का ये आइकन है। इस पर आप लोगों ने क्या करना है, सिंपल क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो है आपको एक न्यू पेज पर ले ले जाएगा। इसी पेज पर ये आप लोगों को ले आएगा। तो यहाँ पर आप लोगों ने डेली रिवार्ड जो है वो रिडीम करना है। उसके अलावा ये बाकी ऑप्शन जो है इसको भी रिडीम करना है। मैंने पहले से ये अकाउंट ओपन किया हुआ है तो इसलिए मेरे पास ये नहीं आ रहा। जब आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों के पास आएगा कि आप पहले साइन अप कर लें, मतलब नंबर से या जीमेल से या फेसबुक अकाउंट से इसको आप लोग कनेक्ट करेंगे। उसके बाद जो है आप लोगों ने एक एक करके सारे क्लेम करने हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद मेरा जो इनविटेशन कोड है, आप लोगों ने ये इनविटेशन कोड लाजिमी लगाना है। इनविटेशन कोड के बिना आप लोगों को नहीं मिलेंगे। उसके बाद आप लोग चेक कर सकते हैं ये ज़ीरो अभी प्राइस जो मेरा शो हो रहा है, इसी पर जब आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ आप लोगों को डिटेल शो होता है। उसके अलावा 2200 पॉइंट्स अभी तक मैं अर्न कर चुका हूँ। उसके अलावा मैं आप लोगों को एक और बात बताता चलूँ कि ये येलो पट्टी जो आप लोगों को दिख रही है, इस पर ये ब्लैक कलर की जो ये टेक्स्ट है ये चल रही है। इसमें आप लोगों को बता रहा है कि सुबह 8 बजे से पहले पहले आप लोगों के जो पॉइंट्स है वो पैसों में कन्वर्ट हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आप लोगों ने जब ये इनवाइट एंड अर्न पर क्लिक करना है, उसके बाद आप लोगों को सारा डिटेल शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ आप लोगों को सारा डिटेल शो हो रहा है कि आप लोगों को किस तरीके से कितने पैसे मिलेंगे। तो इसके बाद नीचे जो ये है लिंक कॉपी करने का ऑप्शन है, इसी से आप लोग अपना लिंक कॉपी कर सकते हैं। और मैं आपको बताता चलूँ कि आप लोग ने अपना कोड कहाँ से कॉपी करना है, वो ये आप चेक कर सकते हैं। यहीं से आप लोग अपना कोड जो है वो कॉपी कर सकते हैं, इनविटेशन कोड, फिर अपने दोस्तों को भी भेज सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमारी आज की वीडियो बस इतनी ही थी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक दीजिए इजाज़त, अपने दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।